अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से हम मोबाइल के वॉलपेपर और रिंगटोन डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए पहले चलते हैं प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर से हम डाउनलोड करेंगे जो कि एक सॉफ्टवेयर है वॉलपेपर एंड रिंगटोन। ये जो मेरे पास, और इसको इंस्टॉल करेंगे जो कि मेरे पास पहले से ऑलरेडी इंस्टॉल हुआ है। तो आइए मैं आपको दिखाता हूँ इसको ओपन करके। रोज़ हमने इसको ओपन कर लिया है। ऐसा ओपन होने के बाद ऑप्शन आएगा एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जो कि यहाँ पे वॉलपेपर एंड वीडियो आ गए हैं। यहाँ पे चेक स्टेटस, ये वॉलपेपर आ गए हैं मोबाइल के, जो हम आसानी डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए मैं डाउनलोड करता हूँ वॉलपेपर। सेट भी कर सकते हैं, यहाँ से अपने लॉक स्क्रीन पर लगा भी सकते हैं। सेट वॉलपेपर भी कर सकते हैं, स्क्रीन लॉक पर भी लगा सकते हैं। जैसे कि मैं अपने स्क्रीन लॉक पर लगा सकता हूँ। ये मेरी स्क्रीन लॉक पर लग गया सेट वॉलपेपर। तो हम इसको डाउनलोड करेंगे, यहाँ से क्लिक कर देंगे, ये हमारे पास डाउनलोड हो जाएगा। और अब हम डाउनलोड करेंगे रिंगटोन। ये आ गई है रिंगटोन जो हम डाउनलोड कर सकते हैं आसानी। ये आ गई, ये आ गई। यहाँ पर क्लिक करेंगे रिंगटोन पे, यहाँ पे जाके इसको डाउनलोड कर देंगे। सेट मोबाइल पे सेट भी कर सकते हैं, अलार्म नोटिफिकेशन पर भी सेट रिंगटोन, किसी की कॉल आएगी जब भी बजेगा। तो ऐसे हम इसको यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं ये रिंगटोन। और भी यहाँ पे गेम्स भी हैं जो कि देखें हम डाउनलोड कर सकते हैं। वॉलपेपर भी हैं, गेम्स भी हैं। वीडियो देखने का शुक्रिया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन पर प्रेस कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।